थे कि बीएसएससी टाइपिंग टेस्ट 16 जुलाई से प्रारंभ होने जा रही है। बीएसएससी टाइपिंग टेस्ट 16 जुलाई से प्रारंभ होने जा रही है। ये बहुत ही आपको विस्फोटक न्यूज चाहिए। 7 साल के लंबे इंतजार के बाद अब आपके इंतजार की मोहलत समाप्त हुई है और 16 जुलाई से प्रारंभ होगा बीएसएससी टाइपिंग तथा उससे संबंधित अन्य जो भी टेक्निकल चीजें 16 जुलाई से प्रारंभ होगा। कल या परसों, कल रात तक या परसों किसी भी परिस्थिति में इससे संबंधित आज रात तक या कल किसी परिस्थिति में आपको नोटिफिकेशन इसका डाल दिया जाएगा। बीएसएससी इंटर स्तरीय जिसकी परीक्षा 2014 में निकली थी, उस परीक्षा का टाइपिंग आशुलिपिक जितनी भी परीक्षा जो उसकी प्रक्रिया है वह 16 जुलाई से प्रारंभ होने जा रहा है। 16